A very good morning to all of you. So in the last class, we have completed a topic, that is causes of increasing unemployment in India. So what are the different causes which cause the increase in the unemployment in India are, that is population explosion, low rate of economic development, low rate of development in agriculture, low level of industrial development, lack of vocational and the technical education, low level of capital formation, immobility of labor, and the joint family system. Okay, as well as we also completed the topic, that is what are the consequences or the effects of the unemployment in India. So it is divided into two, economic effect or the social effect. So in the economic effect, we have studied the three points, that is due to unemployment in India. First one is fall in production and income. Second one is low level of saving and investment. And third one is poverty. And in the social effects, first one is low level of standard of living, inequality in the distribution of income, and the social unrest. Okay. So in today's class, we are going to start a new topic of your chapter 7. Employment, that is suggestions to solve the problem of unemployment. Okay, what are the different measures or the suggestions have taken to solve the problem of unemployment? So unemployment is a serious problem for the country. Unemployment kya hai, bahut hi serious problem hai country ke liye. Solving दिस प्रॉब्लम इज़ अ बिग चैलेंज फॉर दी कंट्री. ठीक है, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना किसी भी कंट्री के लिए बहुत ही बिग चैलेंज है. सो फॉलोइंग आर द सम इम्पॉर्टेंट मेजर टू सॉल्व अनएम्प्लॉयमेंट. ठीक है, कुछ ऐसे देर आर सम इम्पॉर्टेंट मेजर थ्रू विच वी कैन सॉल्व दी प्रॉब्लम ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट. सो फर्स्ट वन इज इंक्रीज इन ग्रोथ रेट ऑफ GDP. ओके, सो वेन एवर वी develop or the increase the growth rate of GDP, it means that it will provide the job opportunities to the people. So increase in the production of goods and services is the first important measure to be taken in this regard. By accelerating the growth rate, the economy will be able to create job opportunities. Okay, so increase in production of goods and services is the first important measure to be taken in this regard. Means अगर हम क्या करेंगे, increase कर देंगे production of goods and services का, is the first important measure to taken in this regard. Means हम production goods and services का अगर increase कर देंगे तो production करने के लिए क्या है, employees की ज़रूरत होगी. ठीक है, so by accelerating the growth rate, जैसे ही हम growth rate को accelerate करेंगे, increase करेंगे, the economy will be able to create job opportunity. फिर हमारी जो इकॉनमी है वो ऑलरेडी कैपेबल हो जाएगी कि जॉब अपॉर्चुनिटीज़ को प्रोवाइड करे. टू अचीव दिस, प्रोडक्शन इन एग्रीकल्चर एंड इंडस्ट्रियल सेक्टर शुड राइज. इसको अचीव करने के लिए क्या करना पड़ेगा कि एग्रीकल्चर सेक्टर में और इंडस्ट्रियल सेक्टर में क्या करना पड़ेगा, प्रोडक्शन को राइज करना पड़ेगा. ओके, प्रोडक्शन क्या होगा, राइज करना पड़ेगा किस में, एग्रीकल्चर सेक्टर और इंडस्ट्रियल सेक्टर में. डेवलपमेंट ऑफ द स्मॉल स्केल एंड द कॉटेज इंडस्ट्रीज शुड इंक्रीज. ठीक है, जो भी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज होती हैं, जो कॉटेज इंडस्ट्रीज होती हैं, स्मॉल लेवल पे जो इंडस्ट्रीज होती हैं, जो हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट को ज़्यादा प्रोड्यूस करती हैं, तो ये सारी क्या हैं, इन सारी इंडस्ट्रीज को भी क्या करना चाहिए, इंक्रीज करना चाहिए. मतलब इनका भी डेवलपमेंट होना चाहिए, इन पे भी इन्वेस्टमेंट होना चाहिए. वी शुड बी एबल टू जनरेट डिमांड ऑफ द डोमेस्टिक गुड्स इन अदर कंट्रीज ऑल्सो. अब हमें क्या करना चाहिए, अपनी डोमेस्टिक गुड्स की डिमांड क्या है अदर कंट्री में भी क्या करना चाहिए, जनरेट करना चाहिए. अगर हमारी कंट्री में अच्छे प्रोडक्ट्स क्या होंगे, प्रोड्यूस होते हैं, तो क्या होगा, हम दूसरे जो भी अदर कंट्रीज़ हैं उनमें क्या कर सकते हैं, एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर सकते हैं, एक उनको अट्रैक्ट करते हैं अपने प्रोडक्ट से कि वो भी क्या करें, हमारे प्रोडक्ट की डिमांड करें. जैसे ही वो हमारे प्रोडक्ट की डिमांड करेंगे तो डिमांड क्या होगी, इंक्रीज़ होगी. तो प्रोडक्शन इंक्रीज़ करना पड़ेगा, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, किसी भी
डिफरेंट एम्प्लॉयज़ को रखना पड़ेगा, हायर करना पड़ेगा टू प्रोड्यूस दी डाट प्रोडक्ट्स. ओके, सो इंक्रीज इन प्रोडक्शन इन ऑल सेक्टर ऑफ द इकॉनमी विल क्रिएट मोर डिमांड फॉर द लेबर एज जॉब अपॉर्चुनिटीज. ओके, जैसे ही हम क्या करेंगे, प्रोडक्शन इंक्रीज करें इन ऑल द सेक्टर ऑफ इकॉनमी, इकॉनमी के हर सेक्टर में हम प्रोडक्शन इंक्रीज करेंगे, वो क्या करेगा, विल क्रिएट मोर डिमांड फॉर द लेबर एज जॉब अपॉर्चुनिटी. जैसे ही हम डिफरेंट इकॉनमी में सेक्टर्स में प्रोडक्शन इंक्रीज करेंगे तो डिमांड भी क्या होगी, लेबर की इंक्रीज करेगा, क्योंकि इंक्रीज हो जाएगी, क्योंकि कोई तो इंडिविजुअल होगा ना जो वहाँ पे काम करेगा जब प्रोडक्शन होगा, तो लेबर की क्या है, डिमांड इंक्रीज हो जाएगी एज जॉब अपॉर्चुनिटीज बिकॉज ड्यू टू इंक्रीज प्रोडक्शन. जैसे ही प्रोडक्शन इंक्रीज होगा तो एज अ जॉब अपॉर्चुनिटीज द डिमांड फॉर लेबर विल ऑल्सो बी इंक्रीजेज. ओके, सो इंक्रीज इन ग्रोथ रेट ऑफ जी डी पी इज प्लेज वेरी इंपॉर्टेंट रोल टू रिमूव द प्रॉब्लम ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट, की जो प्रॉब्लम है अनएम्प्लॉयमेंट की उसको रिमूव करने के लिए. ओके, नेक्स्ट वन इज पॉपुलेशन कंट्रोल. सो देयर इज अर्जेंट रिक्वायरमेंट टू कंट्रोल द ग्रोथ रेट ऑफ पॉपुलेशन सो दैट एडिशन टू एग्जिस्टिंग लेबर फोर्स कैन बी reduced. An effective strategy like family planning program should be initiated to control the population. Okay? इसमें क्या कह रहा है कि एक urgent requirement है कि जो growth rate है population की वो बहुत continuously rapidly increase कर रही है, ठीक है, उसको क्या करना है, उसको control करना है, क्योंकि ऐसे ही अगर population increase होती गई तो ये जो problem है unemployment की वो भी increase ही होती जाएगी, because इतनी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है जिस हिसाब से पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है. तो ऐसे क्या होगा, सो दैट एडिशन एग्जिस्टिंग लेबर फोर्स कैन बी रिड्यूस. ठीक है, इससे क्या होगा कि जो भी एग्जिस्टिंग लेबर फोर्स है, जो लेबर फोर्स आने वाले हैं प्रेजेंट फ्यूचर में और जो एग्जिस्ट कर रहे हैं, वो भी क्या होंगे, रिड्यूस होंगे, कि अब जितने ऑलरेडी हैं लेबर फोर्स बस उन्हीं को ही काम देना है, एक्स्ट्रा और कोई नहीं है कि जिनको वर्क प्रोवाइड करना है. ओके, नेक्स्ट वन इज़ एन इफेक्टिव स्ट्रैटेजी लाइक फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम शुड बी इनिशिएटेड टू कंट्रोल पॉपुलेशन. ओके, गवर्नमेंट के थ्रू क्या है, बहुत सारे फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम्स भी चलते हैं कि डिफरेंट उनको क्या है, अवेयरनेस प्रोवाइड करो, जैसे डिफरेंट जो भी फैमिली है उनको क्या करो, अवेयरनेस प्रोवाइड करो कि हम कैसे फैमिली को जो है उसको कंट्रोल कर सकते हैं, कि जो भी जितना भी लोगों का क्या हो रहा है कि फैमिली कंटिन्यूसली इंक्रीज होती जा रही है जो पॉपुलेशन, उसको कैसे ही कंट्रोल करना है. ओके, इसके लिए क्या है कि डिफरेंट फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम्स भी गवर्नमेंट को इनिशिएट करना चाहिए टू कंट्रोल दी पॉपुलेशन. पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए ये सारे फैमिली प्लानिंग भी कंटिन्यू करने चाहिए. नेक्स्ट वन इज़ डेवलपमेंट ऑफ द एग्रीकल्चर सेक्टर. ओके, वी नीड टू डेवलप एग्रीकल्चर सेक्टर इफेक्टिवली. इट शुड बी मॉडर्नाइज्ड एंड द मैकेनाइज्ड सो दैट लेबर प्रोडक्टिविटी कैन बी इन्हांस्ड. ओके, अभी क्या करना है कि जो भी एग्रीकल्चर सेक्टर है उसको क्या करना है, डेवलप करना है. ठीक है, एग्रीकल्चर सेक्टर को इफेक्टिवली डेवलप करना है जिससे वो क्या हो, एग्रीकल्चर सेक्टर मॉडर्नाइज्ड हो. ठीक है, अभी क्या हो, मॉडर्नाइज्ड हो वो एंड मैकेनाइज्ड हो. ठीक है, वो डिफरेंट मैकेनिकल और दी मॉडर्नाइजेशन के थ्रू वो एग्रीकल्चर को डेवलप करे सो दैट लेबर प्रोडक्टिविटी कैन बी इन्हांस, जिससे क्या हो कि जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा मिलेगी, इससे जो लेबर की प्रोडक्टिविटी है वो भी उसमें इन्हांस्ड होगी. ठीक है, लेबर जितना डिफरेंट प्रोडक्ट को यूज़ करेगा, कैसे प्रोडक्टिविटी करनी है वो भी इन्हांस्ड होगी, क्योंकि जैसे ही वो क्या होंगे, मॉडर्नाइज्ड होंगे, तो एग्रीकल्चर सेक्टर को भी क्या करना है, मॉडर्नाइज्ड एज वेल एज मैकेनाइज्ड करना है. सो देयर शुड बी इम्प्रूवमेंट इन द मेथड ऑफ कल्टिवेशन, इरीगेशन फैसिलिटीज़, लैंड रिफॉर्म, गवर्नमेंट सपोर्ट टू फार्मर्स. ठीक है, अब क्या करना है कि ये देयर शुड बी इम्प्रूवमेंट इन मेथड ऑफ कल्टिवेशन, जो मेथड कल्टिवेशन का यूज़ हो रहा है उसमें इम्प्रूवमेंट होना चाहिए, इरीगेशन फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करना चाहिए, लैंड रिफॉर्म होना चाहिए, गवर्नमेंट सपोर्ट भी प्रोवाइड करे फार्मर्स को. तो ये सारे क्या है, डिफरेंट फैसिलिटीज़ शुड बी प्रोवाइडेड बाई दी गवर्नमेंट टू डेवलप दी एग्रीकल्चर सेक्टर को डेवलप करने के लिए. ये सारे
मेथड्स क्या हैं गवर्नमेंट को प्रोवाइड करना चाहिए कि डिफरेंट कल्टीवेशन जैसे कर रहे हैं उसके न्यू मेथड्स हों, ठीक है, जो ओल्ड मेथड से उतनी प्रोडक्टिविटी नहीं हो रही है तो हम क्या कर सकते हैं, न्यू मेथड को यूज़ करें, इरिगेशन की फैसिलिटी हो, जहाँ पे इरिगेशन नहीं मिल रहा है ड्यू टू ड्रॉट तो वहाँ पे क्या हो, इरिगेशन की फैसिलिटी हो, जो भी लैंड रिफॉर्म, लैंड में रिफॉर्म हो कि चेंजेस आए, फर्टिलिटी उनकी इंक्रीज़ हो, एज़ वेल एज़ गवर्नमेंट उनको क्या करे, सपोर्ट प्रोवाइड करे, फॉर एग्ज़ाम्पल मिनिमम सपोर्ट प्राइस कर सकती है गवर्नमेंट, एज़ वेल एज़ सब्सिडीज़ प्रोवाइड कर सकती है, कुछ ना कुछ एग्जेम्पशन दे सकती है, जिससे क्या हो, फार्मर्स क्या हों, प्रमोट होंगे और वो ज़्यादा प्रोड्यूस करेंगे. ओके, फार्मर्स शुड बी मेड अवेयर ऑफ मल्टी क्रॉपिंग एंड दी अदर नॉन फार्म एक्टिविटीज़. ठीक है, गवर्नमेंट क्या, सॉरी, फार्मर क्या हों, अवेयर होने चाहिए मल्टी क्रॉपिंग, मीन्स वो सिंगल क्रॉप को ही प्रोड्यूस ना करें कि बस एक ही क्रॉप को प्रोड्यूस करें, तो उनको क्या करना है, अवेयर करना है कि वो मल्टी क्रॉपिंग, मतलब मल्टी क्रॉप को वो कल्टीवेट करें, एज वेल एज नॉन फार्म एक्टिविटीज़. नॉन फार्म एक्टिविटीज़ जो भी हमने पढ़ी थी, फिशरीज़ हो गया, एज वेल एज आपका लाइफ स्टॉक हो गया, एक्स्ट्रा क्या करे वो, अदर एक्टिविटीज़ भी करे, सो दैट प्रॉब्लम ऑफ द सीजनल एंड डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट कैन बी सॉल्व. कि जो भी अनएम्प्लॉयमेंट हो रहा है रूरल एरियाज़ में, लाइक सीजनल और डिसगाइज, वो क्या हो सके, सॉल्व हो सके. ओके, नेक्स्ट वन इज़ एजुकेशनल सेक्टर रिफॉर्म. ठीक है, एज द एग्जिस्टिंग एजुकेशन सिस्टम इज़ मोर डिग्री ओरिएंटेड, एफर्ट शुड बी मेड टू द मेक इट जॉब ओरिएंटेड. द सिस्टम शुड इंक्लूड वोकेशनल एंड टेक्निकल एजुकेशन एट ऑल लेवल ऑफ एजुकेशन. देर शुड बी मोर इंस्टीट्यूशंस प्रोवाइडिंग इंफॉर्मेशन अबाउट स्पेशल प्रोग्राम्स ऑफ द ट्रेनिंग और इन्हांसिंग स्किल्स फॉर एजुकेटेड अनएम्प्लॉयड. ओके, सो एज दीज, एज द एग्जिस्टिंग एजुकेशन सिस्टम इज़ मोर डिग्री ओरिएंटेड, हमें पता है कि जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है वो क्या है, बहुत ही ज़्यादा वो फोकस किस पे करता है, डिग्री पे करता है, नॉट ऑन दी जॉब. मतलब हम जॉब ओरिएंटेड नहीं है, हम एजुकेशन इसलिए नहीं ले रहे हैं कि हमें एक प्रॉपर अच्छी जॉब मिल जाए, हम बस एजुकेशन इसलिए ले रहे हैं कि वी शुड हैव टू मच डिग्रीज़, कि हमारे पास बहुत ज़्यादा क्या होनी चाहिए, डिग्रीज़ होनी चाहिए. सो द सिस्टम शुड इंक्लूड, एजुकेशन सिस्टम में क्या है, ये वोकेशनल और टेक्निकल एजुकेशन को क्या करना चाहिए, इंक्लूड करना चाहिए एट ऑल लेवल ऑफ एजुकेशन. हर लेवल पे एजुकेशन के, प्राइमरी सेकेंडरी से लेके आपके हर लेवल पे क्या होना चाहिए, ये एजुकेशन इंक्लूड होना चाहिए. मतलब प्राइमरी जो हम लोग 1 to 5 पढ़ते हैं, फिर जूनियर में 6 to 8, 9, 10, और सेकेंडरी मीन्स, सीनियर सेकेंडरी मीन्स 11, 12, फिर आप यूजी, आप जब अंडर ग्रेजुएट हो, पोस्ट ग्रेजुएट हो, तो इन सब लेवल पे क्या होना चाहिए, वोकेशनल और टेक्निकल एजुकेशन होनी चाहिए. सो देयर शुड बी मोर इंस्टीट्यूशन प्रोवाइड इंफॉर्मेशन अबाउट द स्पेशल प्रोग्राम ऑफ ट्रेनिंग. ठीक है, ऐसे बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस भी होने चाहिए जो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें अबाउट द स्पेशल प्रोग्राम ऑफ ट्रेनिंग, कि कैसे हम डिफरेंट ट्रेनिंग के प्रोग्राम्स कर सकते हैं, अपने स्किल्स को क्या कर सकते हैं, डेवलप कर सकते हैं, एज वेल एज़ फॉर एजुकेटेड अनएम्प्लॉयड, जो अनएम्प्लॉयड हो रहे हैं, जो एजुकेटेड अनएम्प्लॉयड हैं, मीन्स वो एजुकेशन तो ले रहे हैं बट दे आर स्टिल दी अनएम्प्लॉयड, तो उस कंडीशन पे क्या होना चाहिए, ऐसे कुछ इंस्टीट्यूशंस होने चाहिए जो आपको स्पेशल प्रोग्राम प्रोवाइड करे, कि वो ट्रेनिंग प्रोवाइड करे, स्किल्स को इन्हांस करे, डिफरेंट ट्रेनिंग और स्किल्स अगर आपको मिलेगी तो जो एजुकेटेड अनएम्प्लॉयड हैं वो क्या होगा, रिड्यूस होगा. ओके, नेक्स्ट वन इज़ फाइनेंशियल हेल्प टू सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर. ओके, सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर मीन्स कि वो किसी, वो वेज एम्प्लॉयड नहीं होते हैं, वो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट होते हैं, मतलब वो अपना ही, वो खुद का अपना बिजनेस और कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं. सो देयर शुड बी इंकरेजमेंट टू सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर्स इन दी रूरल एरियाज एंड दी अर्बन एरियाज टू सेटअप देयर वर्क एरियाज. ठीक है, उसमें क्या होना चाहिए, देश इंकरेजमेंट होना चाहिए उनको, सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर्स जो हैं उनको क्या करना चाहिए, इंकरेज करना चाहिए. ऐसा नहीं कि वो कुछ काम कर रहे हैं तो आप उसको पहले डिस्करेज कर दो, अरे ये सही नहीं है, बिज़नेस आपका चलेगा नहीं, ये बेकार है, तो ऐसा नहीं करना है. वहाँ पे क्या करना है, देर शुड बी इंकरेजमेंट टू सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर इन दी रूरल एंड दी अर्बन एरिया. जो भी अपने वर्क एरिया को सेटअप कर रहे हैं, अर्बन एरिया को हो चाहे वो रूरल एरिया को, उनको क्या करना है,
इनकरेज करना है कि वो सेल्फ़ एम्प्लॉयड करें, क्योंकि सेल्फ़ एम्प्लॉयमेंट होने का मतलब है कि वो खुद तो काम कर रहे हैं बल्कि वो और भी अदर वर्कर को भी क्या कर रहे हैं, इंगेज कर रहे हैं और डिफरेंट इकोनॉमिक एक्टिविटी परफॉर्म करने को दे रहे हैं। तो इससे क्या हो रहा है कि बहुत नंबर ऑफ़ पीपल भी एम्प्लॉयड हो रहे हैं। ओके, सो इन रूरल एरियाज़ गवर्नमेंट शुड प्रोवाइड शॉर्ट टर्म, मिडिल टर्म, लॉन्ग टर्म लोन टू दी फार्मर्स टू बाई सीड्स, इक्विपमेंट, मैन्योर एक्सेट्रा। ठीक है, अब क्या करना चाहिए रूरल एरियाज़ में, गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, एक शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म और दी लॉन्ग टर्म लोन प्रोवाइड करना चाहिए। ठीक है, जैसे जो भी अब डिफरेंट रूरल एरियाज़ में रूरल क्रेडिट प्रोवाइड करते हैं, जितने भी रीजनल रूरल बैंक्स हैं, आपके कमर्शियल बैंक हैं, लैंड डेवलपमेंट बैंक्स हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं, ये सब क्या करना चाहिए, गवर्नमेंट क्या करना चाहिए, उनको इन्हांस करना चाहिए, इनको मोटिवेट करना चाहिए कि वो क्या करे, लोन प्रोवाइड करे फार्मर्स को, टू वो अपने वो क्या कर सके, सीड्स को बाय कर सके, डिफरेंट जो इक्विपमेंट उसमें नीडेड होती हैं और मैन्योर जो भी उसमें लग रहा है, फर्टिलाइज़र्स, पेस्टिसाइड्स, वो सारे क्या कर सके अगर उनके पास मनी होगा, सो दैट दे आर एबल टू बाय द डिफरेंट काइंड ऑफ प्रोडक्ट विच इज़ नीडेड इन देयर फार्मिंग। ओके, सो इन अर्बन एरिया देयर शुड बी फाइनेंशियल असिस्टेंस गिवन टू सेटअप देयर ओन एंटरप्राइजेज। ठीक है, अर्बन एरियाज़ में भी क्या करना चाहिए, फाइनेंशियल असिस्टेंस और हेल्प प्रोवाइड करना चाहिए, जैसे कि कोई अपना कोई भी इंडिविजुअल, कोई भी वर्कर क्या करे, अपना ओन एंटरप्राइज को सेटअप कर ले, मींस अपने ही वो सेल्फ एम्प्लॉयड हो, वेज एम्प्लॉयमेंट के प्लेस पे वो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट को भी मोटिवेट कर रहे हैं, क्योंकि इससे क्या हो रहा है, वो खुद काम ना करके बल्कि एक्स्ट्रा 10 और 20 पीपल को भी वो काम दे रहे हैं। ओके, नेक्स्ट वन इज़ इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट। इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज़ लाइक हेल्थ, एजुकेशन, हॉस्पिटल्स, डैम्स, रोड्स एक्सेट्रा आर वेरी इम्पॉर्टेंट टू डेवलप द इकॉनमी। इफ दीज फैसिलिटी डेवलप्ड इन द राइट डायरेक्शन, दीज वुड इनेबल ओवरऑल डेवलपमेंट ऑफ द इकॉनमी। इट वुड ओपन मैनी एवेन्यूज फॉर द वर्क। दिस वुड ब्रिंग increase in output and generation of employment opportunities and thus helping in solving the problem of unemployment. Okay, क्या होना चाहिए, infrastructure और facilities क्या क्या होती हैं, जैसे health के लिए health facilities provide करना, education provide करना, hospital provide करना, dams बनाना, road बनाना, these are very important to develop the economy. ठीक है, आपको नहीं लगता है कि अगर ये सारी facilities नहीं हो, अगर आपके पास आपको तबीयत ख़राब हो रही है और कोई भी हेल्थ फैसिलिटी है ही नहीं, कोई हॉस्पिटल है ही नहीं जहाँ पे आप कुछ अब मेडिसिन ले सको, कोई एजुकेशन की इंस्टीट्यूशन ही नहीं है जहाँ पे ले सको, डैम्स नहीं है जिसके थ्रू आप कोई ट्रांसपोर्टेशन में यूज़ कर सको, ब्रिज नहीं है, आपको पता है कि रिवर्स है और वहाँ पे कोई ब्रिज नहीं बनी है, अब आपको वो यही रास्ते को पूरे घूम के जाना पड़ रहा है, एज वेल एज़ आपके पास कोई प्रॉपर रोड की फैसिलिटी नहीं है, तो आपको लग रहा है कि कोई भी इकॉनमी डेवलप कर पाएगी जब ये सारे फैसिलिटीज़ नहीं होंगे, तो उसके लिए क्या है, कोई भी डेवलपमेंट के लिए इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज़ आर मोस्ट इम्पॉर्टेंट। इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज़ क्या है, बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है टू डेवलप दी इकॉनमी, इकॉनमी को अगर डेवलप करना है। सो इफ़ दीज फैसिलिटी डेवलप्ड इन द राइट डायरेक्शन, ये सारी जो फैसिलिटीज़ है लाइक एजुकेशन, हॉस्पिटल, डैम, रोड्स, अगर ये राइट डायरेक्शन में काम करेंगी, दिस वुड इनेबल ओवरऑल डेवलपमेंट ऑफ द इकॉनमी। अगर ये प्रॉपरली वर्क करेंगी, अच्छे से ये सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल होगी, सो दैट इकॉनमी क्या है, ओवरऑल डेवलपमेंट होगा। मींस हम किसी पर्टिकुलर डेवलपमेंट की बात ना करके पूरे होल इकॉनमी के डेवलपमेंट की बात करेंगे। इट वुड ओपन मैनी एवेन्यूज फॉर दी वर्क, मीन्स ये क्या करेगा, बहुत सारे वेज, जो काम करने के वेज हैं उसको भी वो ओपन कर देगा। ठीक है, बहुत सारे जो रास्ते होते हैं उसको भी ओपन कर देगा, क्योंकि अगर ये सब डेवलप्ड है, सो दैट एनी इंडिविजुअल कैन थिंक अबाउट टू डू अदर एक्टिविटीज़ आल्सो। ठीक, दिस वुड ब्रिंग इंक्रीज इन आउटपुट एंड जनरेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़। अगर ये सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल है, आप एजुकेशन है आपके पास, आपके पास डिफरेंट स्किल्स है, तो अब आप क्या करोगे, आप ये सोच सकते हो कि आप अपना कोई बिजनेस स्टार्ट करो जिसमें वो डिफरेंट फैसिलिटीज़, तो इससे क्या हो रहा है, एक तो आउटपुट कंट्री में आउटपुट इंक्रीज़ हो रहा है,
ये सब अगर वेज उनको अगर डिफरेंट वो काम करेंगे, डेवलपमेंट अगर प्रॉपर फैसिलिटीज़ होगी आपके पास, तो आप क्या कर सकते हो, ये फैसिलिटीज़ से कोई भी वर्किंग कर सकते हो, वर्क करोगे तो आउटपुट इंक्रीज़ होगा एज वेल एज जनरेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी जनरेट होंगी एंड दस हेल्पिंग इन द प्रॉब्लम ऑफ सॉल्विंग द प्रॉब्लम ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट। ठीक है, इससे क्या होगा, जैसे ही आपका आउटपुट इंक्रीज़ हो रहा है, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जनरेट हो रही है, तो आपका जो प्रॉब्लम है अनएम्प्लॉयमेंट का, इट विल ऑल्सो बी रिजॉल्व, ये भी क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा और रिजॉल्व हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट वन इज़ इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम्स। सो गवर्नमेंट शुड इनिशिएट एंड इम्प्लीमेंट स्पेशल प्रोग्राम्स, स्पेशल एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम्स टू अचीव वेज एम्प्लॉयमेंट एंड सेल्फ एम्प्लॉयमेंट। ओके, गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, इनिशिएट करना चाहिए और इम्प्लीमेंट करना चाहिए बहुत सारे एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम्स को लॉन्च करके। ठीक है, गवर्नमेंट क्या कर सकती है, बहुत सारे प्रोग्राम्स को अपने थ्रू वेज एम्प्लॉयमेंट और सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के बहुत सारे प्रोग्राम्स को लॉन्च कर सकती है, जिससे क्या होगा कि लोगों को जॉब मिलेगी एंड दे आर ओवरकम फ्रॉम द प्रॉब्लम ऑफ द अनएम्प्लॉयमेंट। फिर वो क्या है, जो प्रॉब्लम है अनएम्प्लॉयमेंट की, उसे वो ओवरकम कर जाएंगे। ठीक है, सो गवर्नमेंट कैन डू दिस थ्रू एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज टू डायरेक्ट द अनएम्प्लॉयड पर्सन टू पॉसिबल वर्क एरिया। ठीक है, और ये गवर्नमेंट क्या कर सकती है कि एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजेस के भी थ्रू कर सकती है, जहाँ पे लोग अपने को रजिस्टर्ड कराए हैं, मतलब आपको काम नहीं है तो वहाँ पे लोग अपने आप को रजिस्टर्ड करा लेते हैं कि इन केस कभी भी काम होगा तो वहाँ से वो डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर लेंगे टू डायरेक्ट दी अनएम्प्लॉयड पर्सन टू पॉसिबल वर्क एरिया। ठीक है, उनको वहाँ से क्या है, अनएम्प्लॉयड पर्सन को क्या मिल जाएगा, गवर्नमेंट उनसे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर लेगी एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज से, तो वहाँ से क्या इनको सीधे डायरेक्टली काम मिल जाएगा, जहाँ भी पॉसिबल वर्क एरिया, जहाँ भी काम है वहाँ पे उनको क्या मिल सकता है, काम मिल सकता है। सो सम एरियाज वेयर सच प्रोग्राम कैन बी इनिशिएटेड आर इरिगेशन, पावर, एग्रीकल्चर, सॉयल कंजर्वेशन एक्सेट्रा। ठीक है, ऐसा कुछ एरिया जहाँ पे ये प्रोग्राम इनिशिएट और स्टार्ट कर सकते हैं वो क्या है, इरिगेशन में कर सकते हैं, मतलब जो आपका होता है इरिगेशन का भी एक डिपार्टमेंट होता है, वहाँ पे ये सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइडेड होती हैं एज वेल एज इट इज़ ऑल्सो दी वन ऑफ दी गवर्नमेंट की, वहाँ पे क्या है कि इरिगेशन से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स है वहाँ पे वो सॉर्ट आउट किए जाती है। फिर पावर इलेक्ट्रिसिटी से है जो एग्रीकल्चर में है, सॉयल कंजर्वेशन, तो इन सारे से रिलेटेड प्रोग्राम्स गवर्नमेंट क्या कर सकती है, लॉन्च कर सकती है। ओके, यस, सो व्हाट आर द डिफरेंट सजेशंस टू सॉल्व द प्रॉब्लम ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट इज, फर्स्ट वन इज़ इंक्रीज इन ग्रोथ रेट ऑफ GDP। अच्छा, सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, ग्रोथ रेट ऑफ GDP को क्या करना है, इंक्रीज़ करना है। ये कैसे होगा कि हम इंक्रीज़ इन प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज करें, मतलब हम प्रोडक्शन क्या करें, ज़्यादा से ज़्यादा करें, तो प्रोडक्शन करने के लिए एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ जनरेट होंगी क्योंकि लोग वर्क करेंगे, तो इससे क्या होगा, इंक्रीज़ इन ग्रोथ रेट ऑफ GDP। नेक्स्ट वन इज़ पॉपुलेशन कंट्रोल करो, पॉपुलेशन हमको कंट्रोल करना है बिकॉज हमारी कंट्री की इतनी अच्छी सिचुएशन नहीं है कि इतने लेबर फोर्स कंटिन्यूसली जो इंक्रीज़ होते जाएंगे उनको सबको क्या हो, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाए। नेक्स्ट वन इज़ डेवलपमेंट ऑफ एग्रीकल्चर सेक्टर, इसमें क्या करना है कि मैकेनाइज्ड और मॉडर्नाइज्ड डिफरेंट इक्विपमेंट्स एज वेल एज़ इनको क्या करना है, मॉडर्नाइज करना है एग्रीकल्चर सेक्टर को, एज वेल एज़ डिफरेंट मेथड्स भी प्रोवाइड करने हैं सो दैट प्रोडक्टिविटी कैन बी इंक्रीज़। नेक्स्ट वन इज़ एजुकेशनल रिफॉर्म, एजुकेशनल सेक्टर रिफॉर्म, इसका मतलब यही है कि हमें जो है, हम बहुत ज़्यादा फोकस किस पे होते हैं, डिग्री ओरिएंटेड पे, तो इन प्लेस ऑफ दैट वी शुड शिफ्ट टू दी जॉब ओरिएंटेड। हमें क्या होना है, जॉब ओरिएंटेड होना है, वोकेशनल और टेक्निकल एजुकेशन प्रोवाइड करनी चाहिए। नेक्स्ट वन इज़ फाइनेंशियल हेल्प टू सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर। ठीक है, अब डिफरेंट जो भी जो अपने खुद के सेल्फ एम्प्लॉयड होना चाह रहा है या अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहा है, उनको क्या करना है, फाइनेंशियल हेल्प प्रोवाइड करना है, फाइनेंशियल असिस्टेंट प्रोवाइड करना है, शॉर्ट टर्म, मिडिल टर्म एज वेल एज लॉन्ग टर्म लोन प्रोवाइड करना है सो दैट दे कैन इस्टेब्लिश देयर ओन एंटरप्राइज, वो अपना एंटरप्राइज खुद सेटअप कर सके। नेक्स्ट वन इज़ इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट, इंफ्रास्ट्रक्चर जो होते हैं हॉस्पिटल्स, स्कूल्स, डैम्स, एजुकेशन, ये सारा क्या होना चाहिए, दे आर अ बेसिक पार्ट ऑफ दी
टू डेवलप एन इकॉनमी, ठीक है, वाइटल रोल होता है इनका कोई भी इकॉनमी को डेवलप करने का, अगर ये सारी फैसिलिटीज़ क्या होंगी राइट डायरेक्शन में जाएँ, प्रॉपर डायरेक्शन में जा रही हैं तो ओवरऑल डेवलपमेंट होगा और बहुत सारे वेज़ क्या है वर्क के ये ओपन करेगा, एज़ वेल एज़ बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़, आउटपुट इंक्रीज़ होगा, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट होगी, सो दैट वी आर एबल टू सॉल्व द प्रॉब्लम ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट. नेक्स्ट वन इज़ इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम. गवर्नमेंट शुड इनिशिएट और लॉन्च द सम एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम सो दैट द प्रॉब्लम ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट कैन बी कैटर्ड एज वेल एज इट कैन बी रेड्यूस. ओके, सो दीज ऑल आर द सम सजेशंस टू इम्प्रूव द टू रेड्यूस द प्रॉब्लम ऑफ द अनएम्प्लॉयमेंट. ओके, नेक्स्ट टॉपिक एंड द लास्ट टॉपिक ऑफ योर चैप्टर इज गवर्नमेंट पॉलिसीज एंड प्रोग्राम्स इन एम्प्लॉयमेंट जनरेशन. ओके, वट आर द डिफरेंट पॉलिसीज एंड द प्रोग्राम्स इन द एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, की गवर्नमेंट कौन सी ऐसी पॉलिसीज और प्रोग्राम्स को लॉन्च करती है इन द एरिया ऑफ द एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, जब एम्प्लॉयमेंट क्या करना है जनरेट करना है. सो सिंस इंडिया गॉट फ्रीडम द सेंट्रल एंड द स्टेट गवर्नमेंट हैव स्ट्रेस्ड अपॉन द जनरेटिंग द एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज इन देयर पॉलिसीज. द एफर्ट्स ऑफ द गवर्नमेंट कैन बी ब्रॉडली क्लासिफाइड इन टू द टू कैटेगरी. ठीक है, सिंस इंडिया गॉट फ्रीडम, ठीक है, जब से इंडिया फ्रीडम है, इंडिपेंडेंट हुई है, द सेंट्रल एंड द स्टेट गवर्नमेंट हैज स्ट्रेस अपॉन द जनरेटिंग एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज इन देयर पॉलिसी. जो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट होती है वो क्या है, वो कंटिन्यूसली स्ट्रेस कर रही हैं, बहुत फोकस कर रही हैं कि वो डिफरेंट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को जनरेट कर सके फ्रॉम देयर पॉलिसीज. वो अपनी डिफरेंट पॉलिसीज़ को लेकर आती हैं जिससे क्या है वो डिफरेंट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को वो जनरेट कर सकती हैं. द एफर्ट्स ऑफ द गवर्नमेंट कैन बी ब्रॉडली क्लासिफाइड इनटू टू कैटेगरी. ठीक है, जो गवर्नमेंट का एफर्ट्स है उसको दो एरिया में, टू कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं. फर्स्ट वन इज़ डायरेक्ट एफर्ट एंड द नेक्स्ट वन इज़ इनडायरेक्ट एफर्ट. सो वॉट इज़ डायरेक्ट एफर्ट? सो गवर्नमेंट एम्प्लॉई पीपल इन वेरियस डिपार्टमेंट फॉर एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस. इसमें क्या कर सकती है गवर्नमेंट, क्या कर सकती है, बहुत सारे पीपल को क्या कर एम्प्लॉई कर सकती है, एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कर सकती है एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस, मींस एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड. ये पूरे मतलब जितना भी स्टेट है एज वेल एज सेंटर में वो क्या कर सकती है, पूरा एडमिनिस्ट्रेशन को चेक कर सकती है, ये सारी मतलब एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कर सकती है. इट रन इंडस्ट्रीज़, गवर्नमेंट क्या कर सकती है, इंडस्ट्रीज़ ओपन कर सकती है, होटल्स को ओपन कर सकती है, ट्रांसपोर्ट कंपनी को ओपन कर सकती है, एंड हेंस प्रोवाइड एम्प्लॉयमेंट डायरेक्टली टू दी वर्कर्स. अब गवर्नमेंट ये सारी फैसिलिटीज़ अगर कर दे, इंडस्ट्रीज सेटअप कर दे, होटल सेटअप कर दे, ट्रांसपोर्ट कंपनी सेटअप कर दे, तो इससे क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट ऑटोमेटिकली जनरेट होगा. पीपल वर्किंग इन गवर्नमेंट स्कूल्स, गवर्नमेंट हॉस्पिटल, गवर्नमेंट ऑफिसेज आर द सम ऑफ द एग्जाम्पल ऑफ द डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट बाय द गवर्नमेंट. पीपल क्या करे, जो भी पीपल वर्क हो रहे, गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करे कहाँ पे, जो भी गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, डिफरेंट गवर्नमेंट स्कूल्स हैं वहाँ पे टीचर्स को अपॉइंट करे, गवर्नमेंट ऑफिस हैं, ऑफिस में क्या करे गवर्नमेंट, डिफरेंट जो भी सैलरी वाले हैं एम्प्लॉयड उनको प्रोवाइड करे, डिफरेंट गवर्नमेंट हॉस्पिटल में वहाँ पे क्या हो, नर्स हों, कंपाउंडर हों, डॉक्टर्स हों, ग्रेड फोर और ग्रुप फोर के भी पर्सन हो जो आपके वहाँ पे क्लीनेज वीनेज कर, ये सारी क्या गवर्नमेंट क्या कर सकती है, एक डायरेक्टली एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड कर सकती है जिससे ये जो प्रॉब्लम हो रही है अनएम्प्लॉयमेंट की इट कैन बी रेड्यूस. सो इट इज़ द डायरेक्ट एफर्ट विच इज़ डन बाय द गवर्नमेंट इट्सेल्फ. ओके, सो इसमें किसी और का रोल नहीं है, पूरा रोल गवर्नमेंट का है कि गवर्नमेंट अगर ये सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करे, एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करे, सो द प्रॉब्लम ऑफ द अनएम्प्लॉयमेंट कैन बी रिड्यूस. नेक्स्ट वन इज़ इनडायरेक्ट एफर्ट. सो व्हेन प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज बाय द गवर्नमेंट इंटरप्राइजेज इंक्रीजेज, देन प्राइवेट इंटरप्राइजेज विच प्रोवाइड रॉ मटेरियल टू गवर्नमेंट इंटरप्राइजेज विल ऑल्सो बी एबल टू इंक्रीज प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस बाय देम. ठीक है, अब अगर गवर्नमेंट क्या करती है, प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज बाय द गवर्नमेंट एंटरप्राइजेस इंक्रीजेस. अब जैसे गवर्नमेंट डायरेक्ट एफर्ट्स के थ्रू प्रोडक्शन, अगर कोई भी इंडस्ट्रीज में काम कर रहा है, डिफरेंट एरिया में काम कर रहा है, तो इससे प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज क्या होगा, इंक्रीज होगा. ठीक है,
अब उनके इंक्रीज़ होने से द प्राइवेट इंटरप्राइजेस, जो प्राइवेट इंटरप्राइजेस हैं डिफरेंट, जो रॉ मटेरियल प्रोवाइड कर रही हैं गवर्नमेंट इंटरप्राइजेस को, विल ऑल्सो बी एबल टू इंक्रीज प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. ठीक है, अब जैसे ही पब्लिक सेक्टर का, पब्लिक इंटरप्राइजेस का प्रोडक्शन इंक्रीज़ होगा, तो जो प्राइवेट सेक्टर हैं जो रॉ मटेरियल डायरेक्टली पब्लिक सेक्टर को प्रोवाइड करी है, तो उनका भी प्रोडक्शन क्या होगा, ऑटोमेटिकली इंक्रीज़ होगा. जैसे ही वो प्रोडक्शन इंक्रीज़ करेंगे तो जितने प्राइवेट सेक्टर भी हैं वो भी क्या करेंगे, जॉब और एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करेंगे. तो ये भी इनडायरेक्टली क्या हो गया, इंक्रीज़ हो गया एम्प्लॉयमेंट. नेक्स्ट वन इज़ इट विल जनरेट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ इन द प्राइवेट सेक्टर टू. ये क्या है, ये जैसे ही ये सर्विसेज प्रोवाइड हुई कि रॉ मटेरियल गवर्नमेंट इंटरप्राइजेस को प्रोवाइड करेगा प्राइवेट सेक्टर, इससे क्या है, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ प्राइवेट सेक्टर में भी क्या हुई, प्रोवाइड हुई, जनरेट हुई, बिकॉज टू ऑफ इंक्रीज इन देयर सेल्स एंड आउटपुट. क्यों, क्योंकि जैसे ही सेल्स और आउटपुट भी इनका इंक्रीज़ हो गया, गवर्नमेंट के डायरेक्ट एफर्ट्स इनडायरेक्टली एफर्ट प्राइवेट सेक्टर पे ही हो रहा है, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर क्या है, डिफरेंट रॉ मटेरियल, डिफरेंट इनपुट्स क्या है पब्लिक सेक्टर को प्रोवाइड कर रहे हैं. फॉर एग्जाम्पल, वेन अ गवर्नमेंट ओन्ड स्टील कंपनी इंक्रीजेज इट्स आउटपुट. ठीक है, गवर्नमेंट की जो ओन्ड स्टील कंपनी है वो उसका आउटपुट इंक्रीज़ करी, मतलब स्टील का जो प्रोडक्शन है बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो गया. इट विल रिजल्ट इन इंक्रीज इन आउटपुट एंड एम्प्लॉयमेंट इन प्राइवेट कंपनी ऑल्सो. इससे क्या होगा कि इसका रिजल्ट ये भी होगा कि आउटपुट एज वेल एज एम्प्लॉयमेंट इन प्राइवेट इंटरप्राइजेज इट विल ऑल्सो इंक्रीज. क्यों, विच परचेज स्टील फ्रॉम दी गवर्नमेंट कंपनी, वो क्या कर रहे हैं, विच परचेज, वो स्टील क्या है, परचेज कहाँ से कर रहे हैं, गवर्नमेंट कंपनी से ही कर रहे हैं. तो ये क्या है, गवर्नमेंट डायरेक्टली प्रोवाइड कर सकती है डिफरेंट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ टू दी पब्लिक, जनरल पब्लिक, एज वेल एज गवर्नमेंट इनडायरेक्टली भी फ्रॉम दी प्राइवेट सेक्टर के थ्रू भी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्या कर सकती है, प्रोवाइड कर सकती है जनरल पब्लिक को. ओके, सो दीज ऑल आर इन दी हैंड ऑफ दी गवर्नमेंट. गवर्नमेंट चाहे तो वो कुछ भी कर सकती है, जो भी प्रॉब्लम है रिलेटेड अनएम्प्लॉयमेंट की, वो इट कैन रिजॉल्व बाय दी गवर्नमेंट थ्रू दी डायरेक्ट एज वेल एज दी इनडायरेक्ट एफर्ट. ओके, सो इट्स ऑल अबाउट योर टुडेज क्लास. वी विल कंटिन्यू फर्दर इन दी नेक्स्ट क्लास. ओके, थैंक यू.